जंगल में शेर नींद में जोर जोर से खर्राटे ले रहा था। बंदर पेड़ से झूलते हुए बोला, लगता है राजा जी फिर से सपनों में शिकार कर रहे हैं। तोता हंसते हुए बोला, अगर खर्राटे से पेड़ गिर गया तो? तभी एक पत्ता गिरा और शेर की नींद खुल गई। शेर गरजा, कौन है जिसने मेरी नींद खराब की? सारे जानवर डरकर भागे, बस बंदर हंसते हुए पेड़ के पीछे छिप गया। शेर मुस्कुराया, अगली बार जंगल का अलार्म बंदर ही बनेगा।